गाइस, मैं हूँ चिन्नी और ये है विन्नी। तो आज इस वीडियो में होगा कार वर्सेस ट्रेन। तो पहले राउंड में हम करेंगे फाइट। चलो लेट्स स्टार्ट। ओह नो, पहले राउंड में फाइट नहीं, पहले राउंड में तो रेस थी। अब हम करेंगे रेस। चलो मैं ही जीतूंगा। विनर तुम हो लूजर, लूजर, लूजर। पहला राउंड मैं जीत गया हूँ। अब होगा दूसरा राउंड। अब ये है मेरी सुपर कार, विनर कार। ये देखिए, ये मेरी सुपर कार। और ये देखिए कितनी अच्छी मेरी। अब दूसरे राउंड में होगी फाइट। अब ये देखें, अब 3, 2, 1 फाइट स्टार्ट। मैं ही जीतूंगा। ये क्या, मेरी कार इसने उल्टी कर दिया। मेरी कार इसने खराब कर दी। थैंक यू, मेरी कार मेरे पास वापसी आ गई। तो गाइस, आपको इस वीडियो में मजा आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। थैंक यू मच फॉर वॉचिंग। बाय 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 बाय।